हरे भरे जंगल में जहां पंछी चहकते थे और फूलों की खुशबू फैली रहती थी, वहां एक चतुर छोटा बंदर रहता था, मिंटो। वो फुर्तीला, शरारती और हमेशा कुछ न कुछ मजेदार करने में लगा रहता था। नीचे नदी के किनारे एक बड़ा दयालु हाथी रहता था, बाला। बाला बहुत मजबूत और नेकदिल था और हमेशा छोटे जानवरों की मदद करता था। हर सुबह मिंटो पेड़ों से झूलते हुए बाला को चिढ़ाता था। अरे बाला, तुम इतने धीरे क्यों चलते हो? जब तक तुम आम के पेड़ तक पहुंचते हो, मैं तो 10 आम खा चुका होता हूं। बाला मुस्कुराते हुए कहता, धीरे और स्थिर रहना भी जरूरी है मिंटो। ताकत का भी एक समय होता है, जैसे तेरी फुर्ती का। एक दिन काले बादल छा गए, हवा तेज चलने लगी और बारिश जोरों से बरसने लगी। नदी का पानी बढ़ने लगा और जल्द ही वो जंगल में फैल गया। मिंटो अपने पेड़ पर बैठा चिल्लाया, अरे नहीं, मेरा पेड़ हिल रहा है, मैं यहां नहीं रह सकता। पानी तेजी से बढ़ रहा था। डर के मारे मिंटो एक तैरती हुई टहनी पर कूद गया और चिल्लाया, बाला, मेरी मदद करो, प्लीज। बाला ने एक पल भी देर नहीं की। वो तेज बहाव में उतर गया। पानी पहले उसके पेट तक, फिर कंधों तक आ गया, लेकिन वो रुका नहीं। उसने सावधानी से मिंटो को अपनी पीठ पर बैठाया और उसे पास की ऊंची पहाड़ी पर ले गया। मिंटो ने बाला के बड़े कान को गले लगाते हुए कहा, तुमने मेरी जान बचाई, मैं ये कभी नहीं भूलूंगा। मैं वादा करता हूं, एक दिन मैं भी तुम्हारी मदद करूंगा। बाला मुस्कुराया, धन्यवाद मेरे छोटे दोस्त। वादा तो वादा होता है। कुछ हफ्ते बीत गए, बाढ़ चली गई और जंगल फिर से हरा भरा हो गया। एक दोपहर बाला जंगल में टहल रहा था कि अचानक धप, वो एक गहरे गड्ढे में गिर गया। कुछ शिकारी वहां जाल बिछा कर गए थे। बाला ने बाहर निकलने की कोशिश की, लेकिन मिट्टी फिसलन भरी थी। वो जोर से चिंघाड़ा, बचाओ, कोई तो मेरी मदद करो। सभी जानवर डरकर भाग गए, सिवाय मिंटो के। चालाक योजना। मिंटो गड्ढे के किनारे पहुंचा और बोला, घबराओ मत बाला, तुमने मुझे बचाया था, अब मेरी बारी है। उसने इधर उधर देखा। पास ही शिकारी का डेरा था। वहां रस्सियां, बांस और केले पड़े थे। मिंटो के दिमाग में एक योजना आई। वो झटपट वहां पहुंचा, रस्सियां खोली और उन्हें आपस में बांध लिया। फिर वो एक ऊंचे पेड़ पर चढ़ा और रस्सी का सिरा नीचे फेंक दिया। पकड़ो बाला, धीरे धीरे ऊपर खींचो। बाला ने अपनी सूंड से रस्सी को लपेटा और पूरी ताकत से ऊपर चढ़ने लगा। मिंटो ने रस्सी को एक मजबूत जड़ से बांध दिया। काफी मेहनत के बाद बाला गड्ढे से बाहर निकल आया। जब बाला सुरक्षित जमीन पर खड़ा हुआ, दोनों दोस्त मुस्कुराते हुए एक दूसरे को देखने लगे। मिंटो बोला, देखो, एक छोटा बंदर भी बड़े हाथी की मदद कर सकता है। बाला ने सिर हिलाया, और एक ताकतवर हाथी छोटे दोस्त की रक्षा कर सकता है। बड़ा हो या छोटा, हर किसी में अपनी ताकत होती है। दोनों ने एक दूसरे का हमेशा ख्याल रखने का वादा किया। जैसे ही सूरज ढलने लगा और आसमान सुनहरा हो गया, मिंटो खुशी खुशी बाला की पीठ पर बैठा था और जंगल के पंछी गा रहे थे, बंदर और हाथी, दो दिल, एक वादा।